अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों क्या हाल चाल, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपकी सिलाई मशीन जो है ना बहुत ज़्यादा आवाज़ देती हो, शोर करती हो टक टक का, तो आप जो है ना उसको घर में किस तरह ठीक कर सकते हैं। ठीक है, वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है, जो लोग हमारे चैनल पे नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुंच सके। जी दोस्तों, सिलाई मशीन के अंदर ये लगी हुई होती है कुंडी, इसको हम कुंडी बोलते हैं। ठीक है, तो ये जो है ना ये धागे को जो है ना खींचती है ऊपर से ना, ये धागा चलाती है। ठीक है, अगर आपकी सिलाई मशीन धागा तोड़े या शोर करे, ठीक है, तो आपने इस तरह करना है ना, सिंपल सा इसका ये है ना भाई, ये कुंडी जो है ना इसके अंदर जो है ना आपने मशीन वाला ऑयल नहीं देना। ठीक है, ये सिलाई मशीन वाला जो आम ऑयल है ना ये नहीं देना, आपने इस तरह करना है भाई, इसके अंदर ये जो रूलर चल रहा है ना ये प्लास्टिक वाला लगा हुआ होता है, तो आपने इस तरह करना है भाई, ये जो है ना यहाँ पे रूलर चल रहा है ना इस कट के अंदर, ये इस कट के अंदर ना 5-6 कतरे सरसों का ऑयल नहीं होता सरसों का, उसको देना है। ये ऑयल थोड़ा गाढ़ा होता है ना, इसके अंदर रूलर होता है प्लास्टिक का। ठीक है, तो आपने इस तरह करना है, इसको करके ऑयल दे के फिर जो है ना मशीन को चलाना है। मशीन आपकी आवाज़ ख़त्म कर जाएगी, जो धागा तोड़ रही है वो मसाइल ख़त्म हो जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह ना अक्सर होता है, जो दर्दियों की मशीन है ना घर में ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली, उसका ये होता है, अक्सर होता है ये रूलर जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो रूलर भी इसी वजह से जल्दी ख़त्म होता है क्योंकि वो जो है ना उसका क्या कहते हैं भाई, ये खुशक चलता है, तब जो है ना वो प्लास्टिक होता है ना खुशक चलता है, तब ये मसला करता है। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ सब दोस्तों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। वस्सलाम।